शमशान घाट है थोड़ा सा आगे। तो अभी हम आए यहाँ पे पीपल के पेड़ के नीचे कि अचानक से अब अजीब अजीब आवाज़ें आती है। तो हम उसको क्या शूट करने जाए, आवाज़ें आती है, किसी को कुछ दिखाई नहीं देता, सिर्फ आवाज़ें आती है। तो हम आज उसको शूट करने जा रहे भाई। अभी हम 12 बजने का वेट कर रहे थे यहाँ पे, 12 बजने का वेट कर रहे थे। तो आग वाग जलाई थी क्योंकि पैंतर का वो ज़्यादा है इधर भाई। चले पैंतर का ज़्यादा ये नील गाय को भगाने के लिए लगा रखा है। शमशान है गाय पास में, तो हमको डर लग रहा है। हम दोनों ही हैं क्योंकि हम दोनों बाइक लेके आए हैं बहुत, इसलिए हम बहुत देर से 12 बजने का वेट कर रहे थे। 12 बजते ही यहाँ पे आवाज़ें आने लग जाती। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना, हमको कुछ दिखता है या नहीं दिखता हम आपको बता देंगे। तो अभी हम चलते हैं भाई, शमशान घाट के पास में आए गाइस, शमशान घाट के पास। दोस्तों यही हमारा खेत है, यही देख लीजिए, यही हमारा खेत में फसल उग रही है और यहीं पे हम आए हैं। इधर पास में ही है, थोड़ा करीबी है। यहाँ से कुछ आवाज़ें आती है, हमारे पिताजी ने बताया था। वो 1-2 दिन पहले आए थे यहाँ पे, तो हमने सोचा कि चलो यहाँ देख लेंगे हम भी। तो आज हम आए थे दोस्तों। ये जो खेत दिख रहे हैं उनके यहाँ पे थोड़ा आगे ही हमारा वो है शमशान घाट है। हमारे परदादा वगैरह यहाँ पे वो लगा रखा था खेत में। तो हम रात को आए 12 बजे, आवाज़ें आ रही है उधर से, देख लो पक्षियों की आवाज़ें आ रही है, डरावनी डरावनी भाई, सुना दे। हाँ भाई तो अभी हम इधर से इधर ला कैमरा, क्या है भाई, क्या आवाज़ आई है भाई? उधर से आने लग गई भाई आवाज़ें। हाँ भाई, लाइट फुल कर दे। लाइट फुल है भाई। भाई योगेश भाई, किधर किधर गया भाई? कौन था भाई? भाई किधर गया भाई? इधर नहीं है, इधर आ भाई, इधर ला यार। भाई किधर गया? क्या था अभी? था क्या यहाँ पे? क्या पता भाई, हम लोग तो था भाई, आवाज आई थी ना भाई। लाइट तो हुआ होगा वो भाई, वीडियो में कुछ ना कुछ तो दिखे होगा। इधर भाई ये खाई नहीं भाई, इधर भाई। जल्दी चल चल। योगेश भाई रुक जा, मेरे को भी लेके चल भाई। इधर से चलते हम भाई। योगेश भाई, आवाज है ना अभी, आवाज इधर से भी आई है अभी। क्या करे? अभी तो हम उधर से आए, अभी उधर चला गया, कुछ ना कुछ तो है भाई। चल भाई इधर आ, तू इधर आ, इधर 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 से होकर चलते हम। ये भाई फसल बेचारे किसानों के। इधर रखना भाई। भाई इधर पेड़ पे तो नहीं चढ़ गया? मैं कह रहा हूँ पीपल के पेड़ से नीचे से हट जा, पीपल के पेड़ से नीचे से हट जा। हाँ भाई, भाई रुकना यार तुम। कुछ ना कुछ तो था लेकिन अभी क्या कहा? बहुत दूर वो माता जी के वहाँ पे लाइट लग चल रही है भाई। माता जी को तो चलती है भाई, इधर लगा भाई भाई भाई। हाँ भाई, अब इधर से आवाज आई, हम इधर चले कि नहीं चले? एक रास्ता लास्ट यही है उधर घर जाने का। दोस्तों यही रास्ता अब बचा है घर जाने का। भाई मैं बोल रहा हूँ घर चले जाए यार, कल पिताजी को लेके आएंगे। भाई बूढ़े आदमी को लेके आएंगे, चल।
इधर कहाँ जा रहा है? इधर एक बार और चलते हैं भाई, चला जा, जो देखोगा देखा जाएगा। भाई हमारे आग के पास कुछ है, हमारे आग के पास कुछ है, क्या है? वो देख। गाइस हमारी आग जल रही है वहाँ पे। भाई इधर से होकर चलते हैं हम। क्या है वहाँ पे? पीछे कुछ ना कुछ तो है वहाँ पे। क्या? कुछ भी तो नहीं है वहाँ पे। देख सीधा पास में ले। भाई गायब हो गया, वो गायब हो गया, अभी से हमको दिखा था गायब हो गया। भाई क्या कहा यार, एक बार वापस दिख जाए भाई तो। भाई इधर से कूद के चलते। कहाँ गया भाई इसी ठंड में? भाई ये रहा, ये। कहाँ है? भाई कहाँ है योगेश भाई? भाई भाई दोस्तों, भाई कहाँ है? क्या हुआ भाई? क्या हुआ? भाई इधर से अभी वो किधर? भाई आगे मत चल यार तू। भाई कहाँ है? भाई तेरे क्या हुआ था? भाई दोस्तों, चलते निकलते हैं यहाँ से। दोस्तों यहाँ पे वो गड़बड़ लग रही है हमें तो। भाई टोर्च से ले, उठा यहाँ से, चल उठा इसको। यहाँ पे छोड़ के चला। भाई अब क्या करे? भाई उधर से चले भाई। कहाँ गया? निकल। भाई रुक जा, एक बार रुक जा, रुक जा, मुझे भी जाने होगा। क्या हुआ भाई? कैमरे में तो बोल दे एक बार। वो भाई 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 भाग। एक बार कैमरे में बोल दे भाई, अब कुछ नहीं हो सकता।